तो भाई काफ़ी दिनों के बाद हमने वापस एक पीसी बिल्ड की वीडियो हम लेके आ चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको 90,000 के अंदर बढ़िया ताड़म तोड़ गेमिंग पीसी की एक गाइड वीडियो होने वाली है जो 90,000 के अंडर है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, आपसे दोस्तों के साथ शेयर करना जो भी पीसी बिल्ड करना चाहता है, जिनको भी कोई गाइड की ज़रूरत है कि कौन से कंपोनेंट हमें लगाने चाहिए। तो इस वीडियो में पूरा पता चलने वाला है, तो शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर बात करें सबसे पहले कंपोनेंट की तो वो होता है सीपीयू, मतलब सेंटर प्रोसेसिंग ऑफ यूनिट। तो हमने उसमें लिया है प्रोसेसर के अंदर AMD का Ryzen 7 2700X। इसमें आपको 8 कोर और 16 थ्रेड देखने को मिलेंगे, मतलब 8 कोर और 16 थ्रेड देखने को मिलेंगे। अगर आप एक मल्टी प्रोसेसिंग प्रोसेसर ढूंढ रहे हैं जो परफॉर्मेंस आपको बहुत तगड़ी दे, अगर आप मल्टीटास्क करते हैं तो भाई ये प्रोसेसर एक नंबर प्रोसेसर होने वाला है। इसका जो बेस क्लॉक है आपको 3.7 गीगाहर्ट्ज़ से लेके जो इसका मतलब बूस्ट क्लॉक जाता है वो आपको 4.3 मेगाहर्ट्ज़ तक का देखने को मिलेगा, जो कि भाई बहुत ज़्यादा ही सही है। गुड इनबिल्ट कूलिंग सिस्टम आपको इसमें देखने को मिलेगा, जो कि भाई बहुत ज़्यादा ही तगड़ा है, क्योंकि इसके साथ आपको एक फ़ैन भी देखने को मिलेगा साथ में। और AM4 सॉकेट का प्रोसेसर है, तो AM4 मदरबोर्ड में ही लगेगा सॉकेट के। तो बात करते हैं अब सीधे मदरबोर्ड की ही। तो मदरबोर्ड में हम लिया है MSI का B450 टोमाहॉक मैक्स 280X मदरबोर्ड, जो कि गेमिंग के लिए भाई नेक्स्ट लेवल मदरबोर्ड होने वाला है, क्योंकि ये जो है टॉप नॉच मदरबोर्ड है फॉर गेमिंग के लिए। साथ ही ये कंपेटेबल है जो Ryzen 1 2 3 जनरेशन के AMD Ryzen रेडियन ग्राफिक्स उन सब के साथ बहुत तगड़ा काम करता है। ये 128 GB तक की आप इसमें रैम को आप लगा सकते हैं। 4 आपको रैम स्लॉट देखने को मिलेंगे जो कि DDR4 रैम के लिए हैं। अब अगर बात करें GPU की, मतलब ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट की, तो हमने उसमें लिया है गीगाबाइट का NVIDIA का G4 RTX 2060 OC 6GB GDDR5, जो कि भाई इस बजट में सफिशिएंट है। इसमें आपको 3 तो डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलेंगे, एक HDMI पोर्ट देखने को मिलेगा, 90 mm का यूनिक ब्लेड फैन है इसके अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा ही तगड़ा है। बात करूँ अगर रैम की, तो रैम में हमने लिया है थर्मलटेक की रैम लिया 8GB 16GB, 2 स्टिक्स लिया हमने रैम की 8 8 GB की, तो 16GB हो जाती है। SSD में WD की SN 550 250 GB की NVMe SSD लिए, जिससे कि आपकी इसमें आप आपकी विंडो को इंस्टॉल कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा ही स्मूथनेस का आपको एक्सपीरियंस होगा। साथ ही गेम्स के लिए हमने 1 TB की सीगेट की हार्ड डिस्क भी ली है, तो वो भी आप जाके ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा ही तगड़ी होने वाली है, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कुछ भी वहाँ से आके खरीद सकते हैं जिस चीज़ की आपको ज़रूरत हो। साथ ही जो PSU है वो लिया है हमने कॉर्सर का CV650, जो कि इसके लिए सफिशिएंट है। 90,000 का बजट में 650 वॉट का PSU बहुत सही है, कोई दिक्कत नहीं। साथ ही वैसा है ना, मैं कैबिनेट के बारे में नहीं बताता हूँ क्योंकि कैबिनेट आपकी चॉइस होनी चाहिए, लेकिन इस बजट के लिए एक कैबिनेट भी बता दिया जाए आपको। तो कैबिनेट में हमने लिया है डीप कूल का मैट्रिक्स 55V एड RGB SF, जो कि बहुत सही है दिखने में भी। मेरे को फ़ोटो मिल जाएगी तो लगा दूंगा, वरना आप खुद अमेज़ोन पे जाके चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके देखो। कीबोर्ड माउस का भी मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, कोई दिक्कत नहीं। 90,000 के अंदर सब कुछ आ जाएगा, आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब मेरे को आपको सिर्फ एक चीज़ बतानी है, आपको मुझे एक चीज़ बतानी है कि वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो कमेंट में बता देना, नहीं लगी हो तो भी कमेंट में बता देना कि भाई क्या इम्प्रूवमेंट हमें करनी चाहिए वीडियो में। तो बस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों से शेयर भी कर देना वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लग रही हो। और चैनल को सब्सक्राइब करो तो उससे पहले भाई एक काम करना, वीडियो को 2 3 वीडियोस और देखना चैनल पे जाके, अच्छे लगे तो सब्सक्राइब मारना, वरना कमेंट में बताना क्यों नहीं आपने सब्सक्राइब किया। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।